हे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप स्नैपचैट ऐप में वीडियो बनाते हैं और उसमें आपको साउंड कोई भी वीडियो बनाते हैं, उस पर कोई सॉन्ग लगाते हैं, गाना लगाते हैं, तो वो आपको सुनाई नहीं देता, आवाज़ नहीं आती, साउंड प्रॉब्लम आ रहा है। तो इस काल मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखना है आपने। तो वीडियो शुरू करते हैं। आपने सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन करना है और ओपन करने के बाद आपने लिखना है स्नैपचैट। आपने सबसे पहले देखना है कि अपडेट हुआ है या नहीं। अगर हुआ है तो आपने सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाना है। इधर जाके आपने ऐप मैनेजमेंट ऑप्शन है, इस पर जाना है। इस पर जाने के बाद ऐप लिस्ट वाले ऑप्शन पर जाना है और इधर ढूंढना है स्नैपचैट। स्नैपचैट ऑप्शन ढूंढ लेना है इधर, ये है ऑप्शन। इधर आपने आने के बाद परमिशन वाले ऑप्शन पर जाना है और ये देखें, इससे भी अलाउ करना है और इसे भी अलाउ कर देना है। और ये माइक्रोफोन, इसका मतलब है साउंड, ये ऑफ हो। इधर भी आपने इसे अलाउ करना है। अलाउ करेंगे तो आपका साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना और साथ ही बेल आइकन को लाजमी प्रेस करना ताकि हर आने वाली वीडियो आपको पहले मिल सके। ओके दोस्तों, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।